हेलो गाइस, नमस्कार। सिकरेट टेक चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में बताने वाले एक साउंड के रिलेटेड ये वीडियो बनाने वाला हूँ। तो ये जो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है, जिसका ये साउंड से रिलेटेड बहुत लोगों को फेस आ रहे हैं, बहुत सारे लोग मोबाइल में ये फेस आ रहे हैं कि गाइस म्यूजिक तो बज रहे हैं बट साउंड नहीं आ रहा है, यानी कि फ़ोन आ रहा है पता नहीं चल पा रहा, साइलेंट ऑटोमेटिकली हो जा रहा है, जो रिंगटोन लगा है वो नहीं बज रहा। बहुत सारे ऐसे कमेंट आते हैं। तो गाइस एक मेरा दोस्त है, उन्होंने बताया कि एक वायु एस के नाम से फ्लिपकार्ट पे जाकर मोबाइल देख सकते हैं। वायु एस के नाम से एक मोबाइल है, उसमें साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, म्यूजिक तो बज रहे हैं बट फ़ोन आ रहा है पता नहीं चल पा रहा। तो गाइस यही मैं मोबाइल चला रहा हूँ, तो मेरे मोबाइल में ऐसी प्रॉब्लम आ रही थी। तो जो मोबाइल में प्रॉब्लम आ रही थी उसको मैंने जान लिया कि कैसे आ रही थी, ताकि ये मैं आपको बता सकूँ। तो गाइस इसी के लिए मैंने ये वीडियो बना रहा हूँ। तो गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस अगर ये वीडियो आपको पसंद आएगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा और बेल आइकन जरूर दबाइएगा और वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। तो गाइस जो साउंड प्रॉब्लम है ये बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम हो चुकी है मोबाइल के लिए। तो इसको कैसे सही करना है ये सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ। तो गाइस ये जो मैंने मेनली टॉपिकली वीडियो में बनाया हूँ, ये सिर्फ वायु एस मोबाइल के लिए, जिससे वायु एस मोबाइल नहीं आ रहा है, या फिर उससे उदाहरण तौर पे आप किसी और मोबाइल में देख सकते हैं। जैसा मैंने सेटिंग बताया, जो सेटिंग बता रहा हूँ, बताने वाला हूँ, अगर वैसा सेटिंग आपके मोबाइल में भी मिल जाता तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन जो मेरा मेनली टॉपिक है वायु एस के मोबाइल में। तो गाइस आपको करना है, सबसे पहले आपके मोबाइल का सेटिंग खोल लेना, जो भी आपका वायु एस मोबाइल है, अपने मोबाइल का सेटिंग खोल लेना है। तो गाइस वायु सेटिंग खोलने के बाद यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। तो कई सारे ऑप्शन सबसे मतलब नहीं है, यहाँ पे एक साउंड का ऑप्शन मिल जाता है, तो इस साउंड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो गाइस साउंड के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए तीन सारे ऑप्शन मिल जाता है। एक रिंग वॉल्यूम का है, दूसरा मीडिया का है, तीसरा अलार्म वॉल्यूम का है। तो गाइस ये बहुत सारे ऐसे लोग बता रहे हैं कि जो ये रिंग वॉल्यूम है, आपको यहाँ पे रिंग वॉल्यूम का ऑप्शन दिख रहा है, ये पूरा अच्छी तरह यहाँ पे यहाँ तक लगा है, फिर भी साउंड नहीं आ रहा है। ऐसा क्यों? ये सारा ऑन है, सब कुछ सेटिंग सही है, ऑन है, क्यों नहीं आ रहा है? तो गाइस यहाँ पे कुछ सेटिंग यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे लिखा है आल्सो वाइब्रेट फॉर कॉल, तो इसको आपको ऑन कर देना है। इससे ये बेनिफिट होता है कि जब भी आपके मोबाइल में रिंगटोन बजेगा तो रिंगटोन के साथ साथ वाइब्रेट भी हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखा है डू नॉट डिस्टर्ब प्रेफरेंसेस का एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे ऑन लिखा है, यहाँ पे देखिए लिखा है। तो इस आपको छेड़खानी नहीं करनी है। तो मैं एक तरीका आपको बताता रहा हूँ, दो तरीका आपको बताता हूँ। यहाँ पे गाइस होता क्या है, यहाँ पे जो आपका मोबाइल का वॉल्यूम का जो बटन होता है, जो सबसे पहले कोई या फिर अप वाला डाउन कोई भी वॉल्यूम का बटन में एक बार दबाएं, और दबाने के बाद यहाँ पे देखिए इसको क्लिक कर देना है। तो इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए जो मीडिया का ऑप्शन मिल रहा है, रिंग का, अलार्म का। तो ये जो आपको रिंग का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे थोड़ा सा स्वाइप करेंगे, यहाँ पे थोड़ा सा नीचे, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको बगल में बाएं तरफ स्वाइप करेंगे पकड़ के इसको। तो ये जब थोड़ा सा स्वाइप करेंगे, यहाँ पे देखिए होता क्या है, यहाँ पे एक साइलेंट हो जाता है। इसी ये जब एकदम बाएं तरफ ले जाएंगे तो आप ये मोबाइल आपका साइलेंट हो गया एकदम बिल्कुल। किसी का भी अगर आपके मोबाइल पे फ़ोन आएगा तो एकदम पता ही नहीं चलेगा कि आपके मोबाइल पे फ़ोन कब तक आया है, अब वाइब्रेट भी नहीं होगा। बाद में जब अपना मोबाइल को टच स्क्रीन ओपन करेंगे तब आपको पता चलेगा। तो आपको करना क्या है, हमेशा वॉल्यूम बटन जब भी अपना मोबाइल टच करें तो यहाँ पे आपको वॉल्यूम बटन को हमेशा अप वाला बढ़ा के रखें, ताकि ये जो आपका रिंग वाला वॉल्यूम है आपका हाई हो चुकी है, यानी कि लो ना हो सके। ये तो पहला तरीका है गाइस। होता क्या है, कभी ये भी फेस होता है। दूसरा तरीका जो बता रहा हूँ, तो आपको करना क्या है, आपको सेटिंग को ओपन कर लेना है। तो सेटिंग ओपन करने के बाद साउंड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। साउंड के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पे देखिए जिस सिम से, यानी कि जो भी सिम से फ़ोन आ रहा है उस सिम से अगर जो भी रिंगटोन उस सिम में लगाएं, तो करना क्या है, कोई भी रिंगटोन जो लगाएं तो उस रिंगटोन को चेंज कर दीजिए। या फिर यहाँ पे देखिए लिखा है आशीष गौर, मैंने रिंगटोन लगाया है, तो अगर इस रिंगटोन में यहाँ पे सेट है, इस पर साउंड नहीं आ रहा है, रिंगटोन नहीं बज रहा है, तो कोई भी या फिर उसी पे सेलेक्ट करके या फिर कोई भी एक रिंगटोन चेंज करके ओके दबा दिए। ओके दबाने के बाद आपको करना क्या है, ओके दबाने के बाद आपको मोबाइल को रिस्टार्ट कर देना है। और स्टार्ट करने के बाद फिर से देखिए किसी के मोबाइल से फ़ोन लगाइए, देखिए अगर रिंगटोन बज रहा है तो बहुत अच्छी बात है। मैं आशा करता हूँ कि जो रिंगटोन आपको बजने लगेगा, ये दो सेटिंग जो मैंने बताया हूँ, अगर ये दो सेटिंग आपने ध्यानपूर्वक हमेशा ध्यान देंगे, फोकसली करेंगे, तो आपका जो मोबाइल है कभी भी वाइब्रेट नहीं होगा, और फ़ोन आएगा पता चलेगा, साउंड भी प्रॉब्लम सब कुछ सही हो जाएगी। तो गाइस ये रहा वीडियो, आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। तो गाइस वीडियो आपको पसंद आएगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिएगा। तो चलिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम।